अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग विद अम्मी जान में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आप सबको बताऊँगी चने की दाल का हलवा। चने की दाल का हलवा बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, हमने लिया आधा किलो चने की दाल और इसको हमने अच्छी तरह से साफ़ किया। साफ़ करने के बाद इसको आप धो लें। धोकर इसको आधे से 1 घंटे के लिए भिगो दें ताकि ये बहुत अच्छी तरह से नरम हो जाए। फिर उसके बाद इसको आपने इस तरह दूध में उबाल लेना है। जब हम दूध में उबालेंगे तो ये इस तरह हो जाएगा ताकि ये पीसने में आसानी हो। अगर हम सील पे पीस रहे हैं तो बहुत सूखा रखेंगे और ये चूँकि मुझे मशीन में पीसना है तो इसको मैंने नरम रखा हुआ है इस तरह। अब इसके लिए हमें चीनी चाहिए। चीनी हमने आधा किलो डालना है। अगर आप कम डालना चाहें तो कम भी डाल सकती हैं। अब इसके लिए जो हमें जब हलवा तैयार हो जाएगा तो हम इसमें एसेंस डालेंगे। ये हमारे पास 10 से 12 दाने सब्ज़ इलायची है और 6 से 7 दाने इसमें लौंग है और ये हमारे पास आधा किलो घी है और ये मेवा है। मेवे में जो है हमने 10 से 12 अदद हमने बादाम लिया और हमने इसमें खोपरा लिया। खोपरे की हमने पहले इस तरह कटिंग की, फिर इसको बारीक काटा और इसके लिए हमने पिस्ता लिया 10 से 12 अदद और इसको इसी तरह से हमने कटिंग करना है। तो अब हम इसको पीस कर दिखाते हैं कि इसको किस तरह पीसना है। ये जितना दाल बारीक होगा उतने ही मज़े का होगा। तो इस दाल को हमने कोशिश करना है कि बहुत ज़्यादा बारीक हो। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैंने जो है ये दाल को ग्राइंडर में डालकर पीसा है। ये देखें, ये दाल बिल्कुल बारीक, आपको इसमें एक भी दाना नज़र नहीं आ रहा। ये हलवे का मज़ा जब ही आएगा जब ये दाल बिल्कुल बारीक पिसा हुआ हो। ये देखें। तो चले आएँ अब हम बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये देगची हमारी जो है गरम हो चुकी, तो हम आँच को हल्की आँच पर इसमें हम ये घी डाल रहे हैं। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैंने थोड़ा घी डाला है, फिर बाद में मैं मज़ीद डालूँगी, लेकिन अभी मैंने थोड़ा डाला है। अब ये हमारे पास लौंग है 8 से 10 दाने, इसके अंदर हमने डाला। अब ये लौंग थोड़ा वो हो जाए, भुन जाए, यानी रोस्ट हो जाए इस तेल के अंदर, तो हमने ये लौंग जो है हमारा, देखिए इस तरह जब हो जाए तो आपने ये तमाम दाल को इसके अंदर डालना। ये देखिए, मैंने पहले भी आपको बताया कि दाल जितना बारीक होगा उतने ही मज़े का ये हलवा होगा। तो आपने कोशिश करना है कि दाल को बहुत बारीक पीसना है। अब हम इस हलवे को जो है, दाल को, अब ये हलवा बना तो नहीं है, इस दाल को हमने तकरीबन 15 से 20 मिनट तक भूनना है इसमें। और आपको ये छोड़ना नहीं है। अगर आप छोड़ देंगी तो ये नीचे से जल जाएगा और जल जाएगा तो हमारा हलवा बिल्कुल बेकार हो जाएगा। इसके लिए हमें कोशिश करनी है कि हम बार बार इसको चलाते रहें। अभी हम ऐसा करते हैं कि आँच को तेज़ करते हैं। इसको हम जल्दी जल्दी थोड़ा भूनते हैं। अब ये हलवे की खासियत ये भी है कि ये जितना ज़्यादा भुनाएगा उतनी ही अच्छी इसमें से खुशबू आएगी और उतने ही इसमें जायका होगा। जब हम इसको खूब अच्छी तरह भून लेंगे तब हम बाद में इसमें चीनी डालेंगे। अब ये बिल्कुल भी नहीं भुना है, अभी तो मैंने इसको डाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, मैंने जो है इसको 15 मिनट तक भुना, लेकिन अभी ये भुनाया नहीं है, इसको अभी हमने मज़ीद भुनना है। तो अब मैं इसमें चीनी ऐड कर दूँगी। चीनी और घी डालकर हमें मज़ीद इसको भूनना है। ये अब हमारे पास चीनी है
अगर आप कम इस्तेमाल करना चाहें तो कम इस्तेमाल कर लें। वैसे मैंने आधा किलो में से इतना भी निकाला हुआ। इस हलवे का जायका बस भूनने ही से आता है इसमें। अब ये चीनी भी मैंने ऐड किया, मज़ीद घी जो मैंने रखा था इसको भी मैंने इसमें डाल देना है। ये आधा किलो घी था। अब इसमें हमने जो आपको इलायची दिखाया था, सब्ज़ इलायची, इसको मैंने पाउडर की शक्ल में इसमें डालना है। और अब इसको हमने आँच तेज़ करने के बाद इसको खूब अच्छी तरह से अब भूनना है, ताकि ये चीनी भी हल हो जाए और ये अच्छी तरह से भून जाए। जब ये बिल्कुल गोल्डन हो जाएगा समझ लीजिए कि ये भून चुका है। अभी ये भुना हुआ नहीं है। ये देखिए, आँच को आपने इसी इस पे रखना है, दरमियाने इस पे, और फिर इसको भूनते रहना है। अगर हलवा जल गया तो आपका हलवा जो है वो मज़ेदार नहीं होगा, बल्कि बदमज़ा हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अब ये देखें हमारा हलवा तैयार हो चुका है। अब जब तैयार हो गया, ये देखें, इसकी पहचान ये है कि ये घी जो है अलग हो जाएगा, ये देखें, और हलवा अलग है, तो ये समझ लें कि ये भुन चुका। तो हमने जब ये आखिरी मराहिल है, इसके अंदर हमने ये थोड़ा सा मेवा इसके अंदर डाल देना है। अब मेवा डालने के बाद भी हम 1 मिनट तक इसको भून लेंगे। इसको हमने तकरीबन पहले 15 मिनट भुना, फिर ये चीनी और घी डालने के बाद आधा घंटा मज़ीद भुना। इसको जितना भुनेंगे इस हलवे को, इसमें उतने ही जायका होगा। और ख़्याल रखना है कि बहुत बारीक हो, और घी और चीनी आपने अगर कम लगे तो आप मज़ीद डाल लें। वैसे हमारे लिहाज से तो ये बिल्कुल सही है। तो चलें आए हम आपको निकाल कर दिखाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हमारा हलवा तैयार हो चुका। अब हमने इसमें ये जो बाकी था मेवा हमारा बचा हुआ, इसको हमने यूँ इसके ऊपर फैला दिया। अब इस हलवे को आप 15 दिन भी इस्तेमाल कर सकती हैं फ्रिज में रख कर। जब आपको खाना हो, अगर गरम खाना हो तो थोड़ा सा घी डालें और इसको गरम करें और मज़े मज़े से खाएं, और कुकिंग विद अम्मी जान को याद करें। अब मैंने इसमें थोड़ा सा ये एसेंस जो मैंने लिया है, इसको 2 कतरा डाल दूँ, ताकि इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आ जाए। ये देखिए, उम्मीद है आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल कुकिंग विद अम्मी जान को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें, इससे आपको हमारी वीडियो मिलेगी सबसे पहले। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।